अगर मुंबई में कहीं अच्छी चिकन दम बिरयानी खानी है तो ये जगह मैं आपको सजेस्ट करता हूँ। ये है स्पाइसी कॉर्नर एंड ये है हमारे शेफ शाहरुख उर्फ पखलोल बिरयानी वाला, जो 15 साल की उम्र से गुजरात, दिल्ली और अब मुंबई में बिरयानी बना रहे हैं। बकलोली इतनी करते हैं कि आप हंस हंस के पागल हो जाओगे, लेकिन उसी के साथ बिरयानी इतनी गजब की है कि आप अपनी उंगली चाटते रह जाओगे। खा के भी मजा आया, बहुत जबरदस्त बिरयानी थी। यहाँ आपको रोज चिकन बिरयानी तो मिलती है, लेकिन स्पेशल ऑर्डर देने पर और भी बिरयानी मिल जाती है। मैंने यहाँ चिकन दम बिरयानी खूब मजे से खाई क्योंकि इसके अंदर का मसाला बहुत क्रेजी था। तो अगर पार्टी के लिए ऑर्डर देना है तो डायरेक्ट कॉल कर लो, और अगर घर पर ही मंगवा के खाना है तो जोमेटो से ऑर्डर कर लो, क्योंकि